हेलो एवरीवन। आज हम लोग इस सुनसान सी जगह पे मिस्फिर केव को ढूंढने आए हैं। अयानो देख सकते हैं दूर दूर तक कुछ भी नहीं दिख रहा है, एकदम रेत ही रेत है। कुछ नहीं आया नो, दूर दूर ये तक कुछ नहीं ढूंढते है यहाँ पे। ढूंढते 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 रास्ता ढूंढते ढूंढते और हम पहुंच गए मिस्फिर केव। और यहाँ से हमने ली एंट्री। मिस्फिर केव के यहाँ दूर दूर तक कुछ भी नहीं है, इवन रोड भी नहीं है, ना ही कोई प्रॉपर साइन बोर्ड है कि हम लोग एंट्री मार रहे हैं। इतना ही है, मिस्फिर केव का ऊपर ओपन है और इसके नीचे जाना है। तो थोड़े से एक जगह पे इस रूम में स्टेयर्स बना दिए गए थे, तो जिसके हेल्प से हम लोग ईज़िली चले गए थे। और हमारा अयानू वो बहुत डर रहा था नीचे उतरने में। अंदर जाके काफ़ी नहीं, हल्का फुल्का अंधेरा था। बड़े बड़े रॉक्स थे ऊपर, उसी को पकड़ पकड़ के जाना था। कुछ दूर तक तो उन्होंने बनाया और कुछ नेचुरली लोग जा जा करके बना चुके हैं रास्ता। सब डर डर के जा रहे हैं। अरे यार, नीचे जाने में उतना ही मज़ा आ रहा था जितना कि डर लग रहा था। फिर भी पकड़ पकड़ के एक दूसरे के रॉक्स को सहारे लेके हम लोग जा रहे थे। अयानू काफ़ी घबराया हुआ। ये और हम पहुंचने वाले, काफ़ी अंदर तक है, काफ़ी गहरा है। तो वहाँ पहुँचते ही अयानू ढूंढने लग गया डायमंड। वही हमने भी मज़े से फ़ोटो क्लिक करवा लिया, टाइम मिला तो। थोड़ा सा काफ़ी ड्रामा जैसा दिख रहा था। अगल बगल कोई सिक्योरिटी गार्ड नहीं, कोई सेफ्टी नहीं। ये है मिस्फिर केव, फेमस केव। और फिर वैसे ही हमने मेहनत करके ऊपर भी चढ़ लिए, बट इस बार हम लोग रास्ते से नहीं गए। हम लोगों ने अपना ही नया रास्ता ढूंढा पत्थरों के बीच से। भाई हम आ गए बाहर। बाहर बहुत तेज़ तेज़ हवा चल रही थी, रेत भी उड़ रहा था, इसलिए ग्लासेस लगाना पड़ रहा था हम लोग को। थोड़ा सा हम लोग रेस्ट किए, फोटो वगैरह खींचे, खा पी करके हम लोग फिर निकल गए यहाँ से, इस सुनसान वादियों में से।